I'm on vacation every single day, 'cause I love my occupation. Ay, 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 I'm on vacation. If you don't like your life, then you should go and change it. Ay, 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 I'm on vacation. So hey guys, welcome back to the channel, welcome back to the CSV vlog. So guys, आज का vlog होने वाला है जैसे कि मैं जा रहा हूँ कावासाकी वेस्ट दिल्ली के शोरूम में निंजा मतलब कावासाकी शोरूम, क्योंकि भाई आज बहुत ज़्यादा खास दिन है। आज बाइक की डिलीवरी होने वाली है किसकी, विख्यात भैया की। अगर आप उनको नहीं जानते तो उनके चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जानते तो होंगे। जैसे कि आपको पता उन्होंने मीटअप रखा था अपनी डिलीवरी पे, तो गाइस आज मैं वहाँ जा रहा हूँ मीटअप पे उनके, और दिखाऊंगा यार क्या क्या यार उन्होंने बहुत मेहनत करी है। देखो उन पे बेनाली थी और बेनाली से अब वो ले रहे हैं क्या कहते हैं Z900, मैं बता देता हूँ। और उन्होंने भाई एकदम से सरप्राइज दिया, पहले वो वर्सेस कर रहे थे और एकदम से हमें भी सरप्राइज मिला कि यार कौन सी बाइक लाएंगे। तो वीडियो पूरी देखना, पूरी एंजॉय करना। और गाइस मैं ये इन आउटरो भाई मैं सच्ची बताऊँ आके शूट कर रहा हूँ, तो पूरी वीडियो पहले आगे की देख लो फिर पूरी देखना, क्योंकि यार मैं अभी एडिट करने बैठ रहा था, क्योंकि संडे को एक्चुअली मेरा है बर्थडे। एक्चुअली है एवेंचुअली सब कुछ, मतलब मेरा बर्थडे है संडे को। लाइटनिंग देखो कैसी आ रही है, बर्थडे है। तो बताना उसका व्लॉग शूट करना है तो कमेंट्स में बता देना, कर लूँगा। और वैसे भी करूँगा, ये तो 2 व्लॉग शूट होने हैं संडे को, दोनों बहुत स्पेशल है। एक मेरा बर्थडे और दूसरा कैरी मिनाटी के साथ, दोनों व्लॉग शूट होने। तो वीडियो पूरी एंजॉय करो और सब्सक्राइब। और मेन थिंग, थैंक्स फॉर 400 सब्सक्राइबर और फैमिली और बढ़ाओ थोड़ी, 500 करते हैं फिर पार्टी करेंगे। सो गाइस जैसा कि आप देख सकते हो यार, मैं यहाँ कावासाकी के शोरूम आ गया हूँ, क्योंकि आज विख्यात भाई की डिलीवरी है बाइक की। तो आज मीटअप भी था, तो चलो अंदर चलते हैं हम और सारा दिखाता हूँ आपको। गाइस ये एंट्री ले रहा हूँ मैं। सो गाइस ये देखो बॉर्न क्रिएटर, राइडर सोल भाई सब खड़े हैं। ये देखो ये बाइक्स यहाँ पर। तो अब इनके सीधे सिनेमैटिक शॉट्स एंजॉय करो, तो मिलते हैं। तो गाइस भाई सबसे बात कर रहे हैं। गाइस शोरूम बहुत बढ़िया है, यहाँ देख लो आप। मैं यहाँ क्या नाम है चैनल का? CSV ब्लॉग। हाँ भाई बोलो। भैया आपको क्या कॉन्ग्रेचुलेशन है। थैंक यू सो मच बिरियान, थैंक यू सो मच। तो यार भाई फरीदाबाद से आया मैं, हेड्स टू हिम, एंड इतना प्यार देने के लिए दिल से थैंक यू। और भाई का चैनल सब्सक्राइब करो यार। बाकी मेरे ब्लॉग्स देखना, इसमें भाई है बहुत अच्छी बातचीत है। क्यों? और जब हमारी अच्छी बातचीत होती है हम क्या कहते हैं, घबराते नहीं हैं। क्या कह रहे हो लड़के, क्या कह रहे हो क्या। सो गाइस हम कावासाकी के शोरूम आए थे और ये भाई मिले यूट्यूब से। चैनल का नाम दिल्ली का लौंडा। गाइस चैनल का नाम मेरे दिल्ली का लौंडा है। बाकी भाई को सपोर्ट करो, सब्सक्राइब करो जल्दी। 400 सब्सक्राइबर है, जल्दी 4000 कराओ। उसके बाद बस बढ़ते जाएंगे। भाई मेहनत कर रहा है बहुत। सब्सक्राइब कर देना ज़रूर, और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कर देना, क्योंकि अगर बेल आइकन नहीं प्रेस करोगे तो भाई की अच्छी आगे आने वाली वीडियो आप देख नहीं पाओगे। भाई दिवाली पे कुछ साल है, दिवाली पे हम डालेंगे, तो दिवाली पे आने वाला, तो दिवाली का देखना ब्लॉग जरूर देखना।
अच्छा अच्छा, तो 3 महीने में 400 भाई बहुत बड़ी बात है। मेरे 3 महीने में भाई 200 हुए थे, मेरे 3 महीने में 200 हुए थे, भाई के 400 हो गए। देखो डबल, पूरी मेहनत जारी है। सब्सक्राइब जरूर करें। चार फोड़ भाई आगे आगे फोड़, जब लेके आएगा ना तब देना क्या है। थोड़ा पीछे हो जाओ, पीछे हो जाओ, थोड़ा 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 पीछे हो जाओ। स्पेस स्पेस पहले चेक कर लो कि साइड घुमाना, उसके बाद हिसाब से करते करते एक बजा दे, एक बजा दे, बजा दे, करते करते तू करना। अरे कर, हाँ हाँ कर, तू कर रहा। 1 2 3 नहीं हुआ यार, इधर भी नहीं हो रहा, नहीं हो रहा। क्या कह रहे हो लड़के, क्या कह रहे हो, क्या कह रहे हो। अभी ये चेंज होगा कुछ टाइम बाद है, लाउडेस्ट कसी हो गई। थैंक यू भाई, देखे आ जाओ, सालों डाला। अरे आ जाओ, आ जाओ। थैंक यू सो मच फॉर कमिंग, थैंक यू। हाँ बिल्कुल, इससे पहले बोलते हैं इसने भी, और मैंने भी ये 10,000 more 10,000 Kawasaki Z900 चलाया ना, मतलब बहुत ही कोऑपरेटिव स्टाफ है, बहुत बढ़िया स्टाफ है। मैं जल्दी तो आने वाला ही और सर्विस भी मिल जाती है, सब कुछ दोबारा भी खरीदने को भी क्या करना है, ये बताओ। अपडेट तो करेंगे, अपडेट तो करेंगे। कर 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 सुमित, कर कर। भाई बहुत बहुत मुबारक हो आपको। अरे भाई हवा भी मारनी। थैंक यू भाई, भाई सब थैंक यू कर दो कैमरे में, ये इससे थैंक यू मत करना। ये देखो यार, बहुत अच्छा लगा यार। इसमें आवाज़ कब निकलेगी भाई, आवाज़ निकलेगी, पटाखे कब निकलेंगे, पटाखे देखो यार, वो कंटेंट है यार, वो भी क्यों बताऊँ। हो सकता कहीं निकल जाए, हो सकता देखो यहाँ नहीं घूमना चाहिए, मेरा घूमा ना तो शायद मैं सर्विस का भी एक चैलेंज भी करने वाला था, मैं सर्विस का भी। एक और आ रही क्या, दो ले लेंगे, आधी बैग तो नहीं है, पीछे पीछे खेल गए अभी टाइम है। केक कट कर यार, ये लाइटें तो जलाओ कैंडल में, लाइटें तो जलाओ कैंडल में। क्या हो गया, वो ये का है, हां भाई लाइट वाला कौन है,
सामने से रोकते घूम के जाना पड़ेगा। वाह भाई वाह, मजा आ गया। भैया भैया एक बात बताओ, छोटी सी, बुरा मत मानना, ये आपने मोमोज क्यों लगाया, क्या क्यों? ये देखो भाई, ऑलमोस्ट। तो भाई काट लो, ठीक है? ओके, कंग्रेचुलेशन। भाई फूक मारो, काट दिया आपने। चलो भाई सब कहाँ जाएगा? हाँ भाई खाना। भाई भाई केक ना बहुत टेस्टी है, और जो मजा आ गया खा के। आदि भाई कहाँ है? सामने भाई शुरू का भाई आती चॉकलेट फेशियल अब वही लगाएगा। मैं मोमोज खाऊं, खबरदार टीका तो लगा दो। ना मेरा भैया मेरी आदत है, यही लड़का है जो मोमोज चुरा के खा रहा है। मैं सबको दे देता हूँ। भैया बाइक को तो खिलाई नहीं। अरे हाँ यार भाई, बाइक को तो खिलाओ पहले। भाई ये तो खिलाओ, ये ओह माय गॉड। ऐसे किसी के दिल में ये ना ले। एडी का है, एडी सबको खिला रहा हूँ। अपने एडी को लगा, मैंने खा लिया। मैं पूरा ट्राई कर रहा हूँ। बड़ा पीस लेता हूँ ताकि आगे तक ऐसे पहुँचेगा नहीं। एक उठा के ले जाओ। हाँ ऐसे नहीं, ऐसे करना पड़ेगा। आदि भाई भाई आज हमारे परमीश वर्मा भी आज हमारे साथ आए हैं। बहुत बड़ी बात है, हमारे परमीश वर्मा वेस्ट दिल्ली के कावासाकी शोरूम में खुद बता रहे हैं। तो सर बताओ, आपको केक खा के कैसा लगा, मोमोज वाला? बहुत बढ़िया था भाई। इसी बात पे गाल नहीं कट दी। अगर आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज एक लाइक करना, कमेंट करना, और अगली वीडियो जोन सी भी आने वाली है उसके लिए स्टे ट्यून। और जाते जाते इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लेना, यहाँ पर आ रहा होगा मेरा यूजर नेम और लिंक भी डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो मिलते हैं फिर आपको अगली वीडियो में, जब तक के लिए बाय। और ये वाली वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज लाइक, शेयर, कमेंट, सब्सक्राइब।